तर नमस्कार मित्रांनो, स्वागत आहे तुमचं आजच्या नवीन व्हिडिओमध्ये. तर आता आपण परत खेळत आहोत युरोपियन ट्रक ड्रायव्हिंग सिम्युलेटर. तर आपण इथे आता रिव्हर्स घेतोय. आता वापस ड्रायव्हिंगवरती टाकली. तो अभी दोस्तों, अभी हम इधर पे नज़दीक का लोकेशन ढूंढ रहे हैं. मेरे को नहीं रहा है यार, मेरे को बहुत नज़दीक का चाहिए. ज़्यादा ऐसे ट्रक चलाएंगे ना तो कोमा में जाता हूँ ना. भारी जग केला ना. तो दोस्तों, श्रीमान लेजेंड अगर किधर मिला ना तो मेरे को उसका फ़ोन नंबर दे देना. हाँ, तो ये मेरे को लोकेशन अच्छा लग रहा है. वैसे दूरी है, छोड़ दो, उसमें क्या जा रहा है. पहले इधर पे मैं हेडलाइट, ये क्या बोलते हैं उसको, ये चालू कर देता हूँ. ये हाँ, माहितच नव्हतं पाठी आहे. तो दोस्तों, मुझे इधर पता ही नहीं था कि ये पीछे ऐसा रहता है. मैं गलती से ये ठोक दिया है, तो मैंने रिवर्स पे क्यों डाला था. मेरे को रिवर्स नहीं लेना, अभी ड्राइव भी करना. तो जा पुढे जा. हाँ, बस पीछे आ जा. बस झालं. बस थोड़ा पीछे और थोड़ा. बस थोड़ा सा पट्टे अजून. हाँ बस, चलो. तो चलो गाइस, अभी चलते हैं. तो ड्राइव पे डालिए गाड़ी और इधर पे हमने राइट लिया है. गाड़ी में फ्यूल भी है. हाँ है, अच्छा खासा है. तो इधर मैं कंफ्यूज हो गया कि रात हो रही है कि सुबह हो रही है इसमें. मैंने इधर लेन भी चेंज कर दी, फिर लोग बहुत स्लो जाते हैं. अरे यार, एक ही लेन वाला रास्ता ये पे आता. तो इधर ठोक दी गलती से. पगला उसको. थामे. हाँ, इधर पे मैं अच्छे से चलाऊँगा. अभी मैं रॉन्ग वाले लेन पे आया हूँ. अभी राइट लिया क्योंकि सामने से गड्डी आ रही थी. गड्डी मीन्स गाड़ी. कसा मारला कट आउट मीन्स कट. तो अभी इधर पे सेपरेट रोड हो गया है. सिग्नल आ गया है, अभी रोक देते इधर. तो विषय क्या है ना दोस्तों, ये जो गाड़ी वाले रहते हैं ना, ये गेम में जो रेडीमेड रखते हैं वो लोग है ना, सिग्नल के बहुत आगे, मतलब थोड़ा आगे जाके ना गाड़ी रोकते हैं. पता नहीं रहता है इनको, लगता है गाड़ी कैसे चलाने की. कोई गेम वालों को सिखाओ कि गाड़ी वगैरह कैसे रुकाने की. सिखाओ. हाँ, कोई भी गेम वालों को गाड़ी कैसे थांबवने की, कैसे गेम बनाने की. वैसे गेम तो मुझे बहुत पसंद है ये. पर आपको भी खेलना है तो बायो में लिंक दे रहा हूँ, जाके डाउनलोड करके खेल लेना. ऑफलाइन गेम है. हे सॅटोरे, मला जायचं. अरे मध्येच काय दिसतोय ते. म्हणून जरा तिकडे किंग जातोय ना. अगर दोस्तों आपको नॉइस आ रहा है अगर आजू बाजू का इधर का, तो थोड़ा एडजस्ट कर लेना, क्योंकि मैंने अभी माइक नहीं लगाया है वैसे. अरे पाऊस आ गया. पाऊस आता है ना तो कुछ दिखता नहीं है ज़्यादा मेरे को इस गेम में. ऐसे आपको दिखेगा मुझे लग रहा है शायद.
इधर लेन चेंज करनी पड़ती है यार, तो गुस्सा आता है ना ऐसा। लेन चेंज करते वक्त एक लेन में जाने का सोचता हूँ तो ये गाड़ी वाले दिमाग की ढील कर देते। देखो ये ट्रक कितना स्लो जा रहा है, इस ये जाने तक तो मैं पहुँच भी जाऊँगा। ले मैं आलो इथे। तो विषय क्या है ना दोस्तों, अभी विषय ये आहे की आता आपण ब्रिजच्या खालनं जातो आहे। हा ब्रिज वाटत नसेल या साईडचा, पण हा ब्रिज आहे। गेमवाल्यांनी डिटेलिंग लय भारी केली आहे तशी रोडलाच। वाह वाह वाह, कम से कम नंबर प्लेट तो देनी चाहिए ना इन लोगों को। हाँ तो बारिश भी नहीं रुक रही है, क्या बोलने का इन लोगों को। तो बारिश तो नहीं रुका तो साथ में जो बोरी छोटी तो ऐसे ठोक के चले देखना नहीं तो। अभी हम हमारे डेस्टिनेशन पे थोड़ी देर में पहुंच ही जाएंगे। थोड़ा सा ही आगे हो। चलिए लवकर चल। हाँ देखो सिग्नल आया तो समझ जाने का कि डेस्टिनेशन वाला है। बस बस बस। ए, ए, चुप लो। अरे इधर ठोक गई मेरी गाड़ी दोस्तों, टुकली रे। वैसे मैं प्रोफेशनल नहीं हूँ पर हाई ड्राइवर हूँ। गैरेज है आगे, और अभी हम गैरेज में नहीं जाएंगे, गैरेज में बाद में जाएंगे। इधर क्या ड्रिफ्ट मारी है, अभी देखना। ट्रक रिपेयर हो गया है इधर। इधर फिर से ठोक दिया, अभी फिर से रिपेयर करता है। ध्यान भटकाते हैं ना कुछ लोग। अभी इधर पे फिर से रिपेयर करवाना पड़ता है। जाकी बाबा रेवाय पर इधर पे $16 का खर्चा आला है। घुमाते अभी इधर इसको। गैरेज ज़्यादा दूर भी नहीं है वैसे, इथंच पार्किंग लावूया। रे गेली खड्ड्यात गाडी। थांब इथं। आता आपला प्रॉफिट दाखवतो
58,348. हां बरोबर. कंटिन्यू. चला बाय.